क्लिक करें सब्सक्राइब बटन को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप देख पाएं हमारी आने वाली वीडियोस को सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एच जी सपोर्ट के इस चैनल में। मैं बोल रहा हूँ एच जी। फ्रेंड, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरे हाथ में डॉक्टर जुजीजास द्वारा बनाया हुआ कफ राहत जो कि आयुर्वेदिक कफ सिरप है। ये फ्रेंड्स आपके खांसी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा माना जाता है। जब आपको कफ जम जाता है या फिर सर्दी जुकाम की समस्या हो सकती है तो ये काफ़ी अच्छा माना जाता है। इसका मेन बात यह है फ्रेंड्स कि इसमें केमिकल बिल्कुल भी नहीं है, सारे आयुर्वेदिक चीज़ें हैं, जैसे कि शहद या फिर इसमें कह सकते हैं वासा, पिंपली और कुलांजल या और तुलसी जैसे कई सारी आयुर्वेदिक चीज़ों का रस मिलाया जाता है जो कि आपके खांसी की समस्या को लंबे समय तक दूर रखती है। हम कोई भी दवा लेकर के खांसी जुकाम को तो कुछ समय के लिए ख़त्म कर सकते हैं, लेकिन अगर लंबे समय तक ख़त्म करना हो या फिर कई सालों तक हमें दूर रहना हो खांसी जुकाम से तो हम इस कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज मैं इसकी सारी जानकारियाँ बताऊँगा। उससे पहले कहना चाहूँगा कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर दबा लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप पाते हैं ना बिल्कुल फ्री में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं फ्रेंड्स इसकी प्राइस बता देता हूँ। इसकी जो मार्केट में प्राइस है वो है 93 रुपीज़, मतलब ये 93 रुपये का पैक आपको आसानी से किसी भी मेडिकल शॉप से मिल जाएगा। उसके अलावा बताना चाहूँगा कि इसमें क्या क्या चीज़ें मिलाई गई हैं इंग्रेडिएंट के तौर पे। इसमें फ्रेंड्स यष्टि, मधु, तुलसी, कंठधारी, वासा, पिपली, तुलसी, सटी, सत, शहद और थोड़ी सी मात्रा में चीनी को भी मिलाया गया है। फ्रेंड्स, ये सारे ऐसे आयुर्वेदिक चीज़ें हैं जिनके नाम तो आप नहीं जानते होंगे, लेकिन जो इसके काम होते हैं वो काफ़ी अच्छे होते हैं। आज मैं बताऊंगा किस तरीके के लोग इसे यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसे 6 साल से 12 साल तक के बच्चे यूज़ कर सकते हैं, 1 चम्मच दिन में 3 बार। और इसे जो 12 साल से ज़्यादा उम्र के लोग इस्तेमाल करें तो उन्हें 2 चम्मच 3 बार लेना होगा दिन भर में, मतलब पूरे दिन में 6 चम्मच हो जाएगा। मैं इसे ओपन करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे मैंने इसे ओपन कर लिया है फ्रेंड्स। ये देखिए कुछ इस तरीके से अंदर भी वही सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। इसकी पैकेजिंग इस प्लास्टिक के बॉटल में की गई है जो कि काफ़ी प्रोटेक्टिव है, काफ़ी सेफ़ तरीके से पैकेजिंग भी इसकी की गई है। फ्रेंड, जैसा कि इस पर लिखा ही हुआ है डायरेक्टली कि इसे आपको यूज़ करना है लगभग 1 चम्मच लें 6 साल से 12 साल के बीच में जो बच्चे हों। 6 साल से कम उनके बच्चे इसे ना यूज़ करें। यूज़ कर सकते हैं लेकिन आप डॉक्टर की सलाह पे यूज़ करिएगा अगर छोटे बच्चे ज़्यादा यूज़ करना चाहें। और हालांकि इसे सब लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे गर्ल्स हो, बॉयज़ हो, बूढ़े लोग भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उन्हें 2 चम्मच लेना होगा हर टाइम, मतलब दिन में 3 बार उन्हें लेना होगा। तो हर टाइम उन्हें 2-2 चम्मच लेना होगा, मतलब 6 चम्मच टोटली हो जाएगा एक दिन में, चाहे बूढ़े हों, चाहे बुजुर्ग हो, चाहे नौजवान हो। लेकिन जो बच्चे होंगे उन्हें केवल 1 चम्मच इस कफ सिरप को लेना होगा। केवल फ्रेंड्स मैं कहूँगा 1 दिन के इस्तेमाल से ही आप कफ को जड़ से ख़त्म कर पाएंगे और आपके खांसी की समस्या को या फिर जुकाम की समस्या को जड़ से ख़त्म करने में माहिर होगा। फ्रेंड्स, ये बिल्कुल ही आयुर्वेदिक तरीके से बनाया गया है, इसलिए इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होगा। तो ये था फ्रेंड्स कफ राहत सिरप का रिव्यू। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करके शेयर ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सोशल मीडिया नेटवर्क पे शेयर करें ताकि और लोग भी इसका फ़ायदा उठा सकें। तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस। थैंक यू।